तमिलनाडु सरकार ने बड़ा एक्शन लिया। कफ सिरप पर तमिलनाडु सरकार ने रोक लगा दी है। तमिलनाडु सरकार ने कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप पर बैन लगा दिया है और 1 अक्टूबर से, सुनिए, 1 अक्टूबर से कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप की बिक्री और स्टॉकिंग पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। यह फैसला मध्य प्रदेश और राजस्थान में हुई बच्चों की मौत के बाद लिया गया। स्वास्थ्य विभाग ने कंपनी के कांचीपुरम स्थित प्लांट का निरीक्षण कर सैंपल लिए। इन्हें सरकारी लैब में टेस्ट के लिए भेजा गया है ताकि डायएथिलीन ग्लाइकोल जैसे खतरनाक केमिकल की मौजूदगी की जांच की जा सके। लेकिन एहतियातन पहले ही फैसला ले लिया गया है तमिलनाडु सरकार की तरफ से।